ये अपने पास फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन आई है कंपनी का, जिसमें का बैरिंग ख़राब हो गया था, कट कट के आवाज़ आ रही थी, तो हमने बैरिंग चेंज कर दिया है। मैं बता रहा हूँ आपको कैसे कौन सा बैरिंग कहाँ पे लगेगा। दो बैरिंग दिया रहता है जिसका नंबर होता है 6204 और 6205। ये देखिए 6205 का बैरिंग है, एक हमारे पास 6204 का रहेगा। तो 6205 जो रहेगा वो अंदर के साइड लगेगा और 6204 जो रहेगा वो बाहर की साइड से लगेगा। 6205 का बैठा लेने के बाद से अच्छे से थोड़ा अंदर चला जाएगा, उसके बाद से हम लोग सील लगाएंगे। देखिए इस प्रकार से सील बैठ जाएगा जाके, और उसके बाद से बैरिंग कोई पुराने वाले से लेके ही बैठा है उसको, तो अच्छे से बैठ जाता है, आड़ा टेढ़ा नहीं होता है। धन्यवाद।